नमस्कार दोस्तों, कलौंजी का इतिहास सालों पुराना है। सदियों से इसका उपयोग मसालों और दवाइयों के रूप में किया जाता है। इसके औषधीय गुणों के चलते ही कहा जाता है कलौंजी के तेल में हर मर्ज का इलाज है सिवाय मौत के। कलौंजी में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा जैसे 100 से ज्यादा महत्वपूर्ण पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करते हैं। तो दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कलौंजी के तेल के फायदों के बारे में। कलौंजी का तेल शरीर में कैंसर की कोशिकाओं को विकसित होने से रोकता है और उन्हें नष्ट करता है। यह कैंसर रोगियों में स्वस्थ कोशिकाओं की रक्षा करता है। कैंसर से पीड़ित व्यक्ति को कलौंजी के तेल की आधी बड़ी चम्मच को 1 गिलास अंगूर के रस में मिलाकर दिन में 3 बार लेना चाहिए। नंबर 2, खांसी और दमा। खांसी और दमा की शिकायत होने पर छाती पर और पीठ पर कलौंजी के तेल की मालिश करें। 3 चम्मच कलौंजी का तेल रोज पिएं और पानी में तेल डालकर उसका भाप लें। खांसी और दमे में तुरंत आराम मिलेगा। डायबिटीज का करे खात्मा। डायबिटीज के मरीजों को 1 कप कलौंजी के बीज, 1 कप राई, आधा कप अनार के छिलके को पीसकर चूर्ण बना लें। आधे चम्मच कलौंजी के तेल के साथ इस चूर्ण को रोज नाश्ते से पहले 1 महीने तक लेने से आराम मिलता है। किडनी स्टोन का करे खात्मा। पाव भर पिसी हुई कलौंजी को शहद में अच्छी तरह से मिला लें। इसमें से 2 चम्मच मिश्रण और 1 चम्मच कलौंजी के तेल को 1 कप गर्म पानी के साथ मिलाकर रोज नाश्ते से पहले लें। गुर्दे की पथरी से परेशान लोगों को कलौंजी का तेल फायदा पहुंचाता है। नंबर 5, हृदय रोग और ब्लड प्रेशर में महत्वपूर्ण। जब कोई भी गर्म पेय लें उसमें 1 चम्मच कलौंजी का तेल मिला लें। 3 दिन में 1 बार पूरे शरीर पर तेल की मालिश करके आधा घंटा धूप का सेवन करें। लगातार 1 महीना ऐसा करने से पीड़ित व्यक्ति को आराम मिलता है। कमर दर्द और गठिया का खात्मा करें। कलौंजी के तेल को हल्का गर्म करके जहां दर्द हो वहां मालिश करें और 1 चम्मच कलौंजी का तेल दिन में 3 बार सेवन करें। 15 दिन में बहुत आराम मिलेगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ में बेल बटन जरूर दबा दें जिससे आप तक हमारे आने वाले वीडियो की जानकारी आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद।